कविता हल्दी घाटी प्रथम सर्ग। रचयिता श्याम नारायण पांडे। वनडोली है यहीं पर है समाधि सेनापति की, महातीर्थ की यही वेदिका, यहीं अमर रेखा स्मृति की। एक बार आलोकित कर यहीं हुआ था सूर्य अस्त, चला यहीं से तिमिर हो गया अंधकार में जग समस्त। आज यहीं इस सिद्ध पीठ पर फूल चढ़ाने आया हूँ, आज यहीं पावन समाधि पर दीप जलाने आया हूँ। आज इसी छतरी के भीतर सुख दुख गाने आया हूँ, सेनानी के चीर समाधि से आज जगाने आया हूँ। सुनता हूँ वह जगा हुआ था जौहर के बलिदानों से, सुनता हूँ वह जगा हुआ था बहनों के अपमानों से। सुनता हूँ स्त्री थी अंगड़ाई अरी के अत्याचारों से, सुनता हूँ वह गरज उठा था कड़ियों की झनकारों से। सजी हुई है मेरी सेना पर सेनापति सोता है, उसे जगाऊंगा विलंब अब महासमर में होता है। आज उसी के चरितामृत में व्यथा कहूंगा दीनों की, आज यहीं पर रुदन गीतों में गाऊंगा बलहीनों की। आज उसी की अमर वीरता व्यक्त करूंगा गानों में, आज उसी के रण कौशल की कथा कहूंगा कानों में। पाठक तुम भी सुनो कहानी आंखों में पानी भरकर, होती है आरंभ कथा अब बोलो मंगल कर शंकर। बिहस रही थी प्रकृति हटाकर मुख से अपना घूंघट पट, पालक रवि को ले गोदी में धीरे से बदली करवट। परियों से उतरी किरण रवि किरणें घुली मिली रज कन कन से, खिलने लगे कमल दिन करके स्वर्णिम करके चुंबन से। मलया नील के मृद झोंकों से उठी लहरियां सरसर में, रवि की मृदुल सुनहली किरणें लगी खेलने निर्झर में। फूलों की सांसों को लेकर लहर उठा मारुत वन वन, कुसुम पखुरियों के आंगन में थिरक थिरक अलिके नर्तन। देखी रवि में रूप राशि निज ओसों के लघु दर्पण में, रजत रश्मियां फैल गई गिरी अरावली के कण कण में। इसी समय मेवाड़ देश की कटारियां खनखना उठी, नागिन सी डस देने वाली तलवारें झंझना उठी। धारण करके सरियावाना हाथों में ले भाले, वीर महाराणा से ले खिल उठे बोल भोले भाले। विजयदशमी का वासर था उत्सव के बाजे बाजे, चले वीर आखेट खेलने उछल पड़े ताजे ताजे। राणा भी आखेट खेलने सख्त सिंह के साथ चला, पीछे चारण वंश पुरोहित भाला उसके हाथ चला। भुजा फड़कने लगी वीर की असकुन जतलाने वाली, गिरी तुरंत तलवार हाथ से पावक बरसाने वाली। बतलाता था यही अमंगल बंधु बंधु कारण होगा, यही भयावह रण ब्राह्मण की हत्या का कारण होगा। अपशकुन की परवाह न की वह आज न रुकने वाला था, अहो हमारी स्वतंत्रता का झंडा झुकने वाला था। घोर विपिन में पहुंच गए कातरता के बंधन तोड़े, हिंसक जीवों के पीछे अपने अपने घोड़े छोड़े। भीषण वार हुए जीवों पर तरह तरह के शोर हुए, मारो ललकारों के रव जंगल में चारों ओर हुए। चीता यह वह बाघ शेर वह शोर हुआ आखेट करो, छेको छेको हृदय रक्त ले निज बरछे को भेंट करो। लगा निशाना ठीक हृदय में रक्त पगा जाता है वह, चीते को जीते जी पकड़ो रिछ भगा जाता है वह। उड़े पखेरु भाग गए मृग, भय से सशक सियार भगे, क्षण भर थमकर भगे मत्त गज, हरिण हार के हार भगे। नरम हृदय कोमल मृग छौने डौंक रहे थे इधर उधर, एक प्रलय का रूप खड़ा था मेवाड़ी दल गया जिधर। किसी कंदरा से निकला है झाड़ी में फंस गया कहीं, दौड़ रहा था दलदल में धस गया कहीं। लचकीली तलवार कहीं पर उलझ मुड़ जाती थी, टाप गिरी कठिन शिक्षा पर चिनगारी उड़ जाती थी। हाय के दिन दिन हुंकारों से भीषण धनुटंकारों से, कोलाहल मच गया भयंकर मेवाड़ी ललकारों से। एक केसरी सोता था वन के गिरी बहवर के अंदर, रों की दुर्गंध हवा से फैल रही थी इधर उधर। सिर के केसर हिल उठते जब हवा झुरकती थी झुरझुर, फैली थी टांगे अवनी पर नासा बजती थी घुर घुर। निश्वासों के साथ लारती गलफर से चूती तर तर, खून सने तीखे दांतों से मौत कांपती थी थर थर।
अंधकार की चादर ओढ़े निर्भय सोता था नाहर। मेवाड़ी जन मृगया से कोलाहल होता था बाहर। कल कल से जग गया केसरी अलसाई आंखें खोली। झुझलाया कुछ गुर्राया कुछ सुनी शिकारी की बोली। पुनः गुर्राता पुनः सो गया, पर गुर्राता पुनः सो गया नाहर वह आजादी से। तनिक न की परवाह किसी की रंचक डरा नवादी से। पर कोलाहल किलकारों पर किलकारें, उसके कानों में पड़ती थी ललकारों पर ललकारें। सो न सका उठ गया क्रोध से अंगड़ा कर तन झाड़ दिया। हिलस उठा गिर बहवर जब नीचे मुख कर चिंगाड़ दिया। सिला सिला फट उठी हिले तरु टूटे व्योम वितान गिरे। सिंहनाद सुनकर भय से जन चित्त पट उत्तान गिरे। धीरे धीरे चला केसरी आंखों में अंगार लिए। लगे घूरने राजपूत भाला बरछी तलवार लिए। वीर केसरी रुका नहीं उन छत्री राजकुमारों से। डरा न उनकी बिजली सी गिरने वाली तलवारों से। छका दिया कितने जन को, कितनों को लड़ना सिखा दिया। हमने भी अपनी माता का दूध पिया है दिखा दिया। चेत करो तुम राजपूत हो, चेत करो तुम राजपूत हो। राजपूत अब ठीक बनो, मौन मौन कह दिया सभी से हमसा तुम निर्भीक बनो। हम भी सिंह तुम भी सिंह हो, हम भी सिंह सिंह तुम भी हो। पाला भी है आन पड़ा, आओ हम तुम आज देख लें हम दोनों में कौन बड़ा। घोड़ों की घुड़दौड़ रुकी, लोगों ने बंद शिकार किया। सख्त सिंह ने हिम्मत कर बरछे से उस पर वार किया। आह न की बिगड़ी ना बात, चंडी के भीषण वाहन की। कठिन तड़ित सा तड़प उठा, कुछ भाले की परवाह न की। काल सदृश राणा प्रताप झट तीखा सूल निराला ले। बढ़ा सिंह की ओर झपट कर अपना भीषण भाला ले। ठहरो ठहरो कहा सिंह को लक्ष्य बनाकर ललकारा। सख्त सिंह तुम हटो सिंह को मैंने अब मारा मारा। राजपूत अपमान न सहते परंपरा की बान यही। हटो कहा राणा ने पर उसकी छाती उत्तान रही। आगे बढ़कर कहा लक्ष्य को मार नहीं सकते हो तुम। बोल उठा राणा प्रताप, ललकार नहीं सकते हो तुम। सख्त सिंह ने कहा बने हो सूल चलाने वाले तुम। पड़ा नहीं हो सख्त सिंह सम किसी वीर के पाले तुम। क्यों कहते हो हटो हटो, हूं वीर नहीं रणधीर नहीं। क्या सीखा है कहीं चलाना, भाला बरछी तीर नहीं। बोला राणा क्या बकते हो, मैंने तो कुछ कहा नहीं। सख्त सिंह बखरे का यह आखेट तुम्हारा रहा नहीं। राजपूत कुल के कलंक धिक्कार तुम्हारी वाणी पर। बिना हेतु के झगड़ पड़े जो बज गिरे उस प्राणी पर। राणा का सत्कार यही का, बंधु हृदय का प्यार यही। क्या भाई के साथ तुम्हारा है उत्तम व्यवहार यही। अब तक का अपराध क्षमा, आगे को काल निकाला यह। तेरा काम तमाम करेगा मेरा भीषण भाला यह। बात काट कर राणा की यह सख्त सिंह फिर बोल उठा। मेवाड़ देश इस बार हलाहल घोल उठा। धार देखने को जिसने तलवार चला दी उंगली पर। उस अवसर पर सख्त सिंह वह खेल गया अपने जी पर। बार बार कहते हो तुम क्या अहंकार है भाले का। ध्यान नहीं क्या कुछ भी मुझ भीषण रण बतवाले का। राजपूत हूं मुझे चाहिए ऐसी कभी सलाह नहीं। तुष्ट रहो या रुष्ट रहो मुझे को इसकी परवाह नहीं। रुक सकता है ऐ प्रताप मेरे उर का उद्गार नहीं। बिना युद्ध के अब कदापि है किसी तरह उद्धार नहीं। मुख सन्मुख ठहरा हूं मैं, रण सागर में लहरा हूं मैं। हो न युद्ध इस नम्र विनय पर, आज बना बहरा हूं मैं। विष बिखेर कर वैर किया राणा से ही क्या लाखों से। लगी बरसने चिनगारी राणा की लोहित आंखों से। क्रोध बढ़ा आदेश बढ़ा अब वार न रुकने वाला है। कहीं नहीं यह पर यहीं हमारा मस्तक झुकने वाला है। तनकर राणा सख्त सिंह से बोला ठहरो ठहरो तुम। ऐ मेरे भीषण भाला भाई पर लहरो लहरो तुम। पीने का है यही समय इच्छा भर सोणित पी लो तुम। बढ़ो बढ़ो अब बक्षस्थल में घुसकर विजय अभी लो तुम। सख्त सिंह आखेट तुम्हारा करने को तैयार हुआ। लो कर में करवाल बचो अब मेरा तुम पर वार हुआ। खड़े रहो भाले ने तन को लहू लून किया अब लून किया। खेद महाराणा प्रताप ने आज तुम्हारा खून किया। देख भभक्ति आग क्रोध की सख्त सिंह भी क्रुद्ध हुआ।
हाँ कलंक की बेदी पर फिर उन दोनों का युद्ध हुआ। कूद पड़े वे अहंकार से भीषण रण की ज्वाला में। रणचंडी भी उठी रक्त पीने को भरकर प्याला में। होने लगे वार हर के से एक लिंग प्रतिकूल हुए। मौत बुलाने वाले उनके तीक्ष्ण अग्रसर सूल हुए। क्षण क्षण लगे पैतरा देने, बिगड़ गया रुख भालों का। रक्षक कौन बनेगा अब इन दोनों रणमत वालों का। दोनों का यह हाल देख बन देवी थी उरफाड़ रही। भाई भाई के विरोध से कांप उठी मेवाड़ मही। लोग दूर से देख रहे थे भय से उनके वारों को, किंतु रोकने की न पड़ी हिम्मत उन राजकुमारों को। दोनों की आंखों पर पर्दे पड़े, मोह के काले थे। आज राजवंश भी के अभी अभी दो दीपक बुझने वाले थे। तब तक नारायण ने देखा लड़ते भाई भाई को। रुको रुको कहता दौड़ा, कुछ सोचो मान बड़ाई को। कहा डपट कर रुको जाओ, यह सिसोदिया कुल धर्म नहीं। भाई से भाई का रण, यह कर्मवीर का कर्म नहीं। राजपूत कुल के कलंक तुम, अब लज्जा से तुम झुक जाओ। सख्त सिंह तुम रुको रुको, राणा प्रताप तुम रुक जाओ। चतुर पुरोहित की बातों को दोनों ने परवाह न की। अहो पुरोहित ने भी निज प्राणों की रंचक चाह न की। उठा लिया विकराल छुरा, सीने में मारा ब्राह्मण ने। उन दोनों के बीच बहा दी सोणित धारा ब्राह्मण ने। बन का तन रंग दिया रुधिर से, दिखा दिया है त्याग यही। निज स्वामी के प्राणों की रक्षा का है अनुराग यही। ब्राह्मण था वह ब्राह्मणता है, हित राजवंश का सदा किया। निज स्वामी का नमक हृदय का रक्त बहाकर अदा किया। जीवन चपला चमक दमक कर अंतरिक्ष में लीन हुई। अहो पुरोहित की अनंत में जाकर ज्योति विलीन हुई। सुनकर ब्राह्मण की हत्या उत्साह सभी ने मंद किया। हाहाकार मचा सबने, आखेट खेलना बंद किया। खून हो गया का जंगल में शोर हुआ। धन्य धन्य है धन्य पुरोहित अब रव, यह रव चारों ओर हुआ। युगल बंधु के दृग अपने को लज्जापट से ढांप उठे। रक्त देखकर ब्राह्मण का सहसा वे दोनों कांप उठे। धर्म भीरु राणा का तन तो भय से कंपित और हुआ। लगा सोचने अहो कलंकित वीर देश चित्तौड़ हुआ। बोल उठा राणा प्रताप मेवाड़ देश को छोड़ो तुम। सख्त सिंह तुम हटो हटो, मुझसे अब नाता तोड़ो तुम। सिसोदिया कुल के कलंक, हाँ जन्म तुम्हारा व्यर्थ हुआ। हाय तुम्हारे ही कारण यह पातक महा अनर्थ हुआ। सुनते ही यह मौन हो गया, घुट घुट विषपान किया। आज्ञा मानी यही सोचता दिल्ली को प्रस्थान किया। हाय निकाला गया आज दिन, मेरा बुरा जमाना है। भूख लगी है प्यास लगी, पानी का नहीं ठिकाना है। मैं सपूत हूँ राजपूत, मुझको ही जरा यकीन नहीं। एक जगह सुख से बैठूं, दो अंगुल मुझे जमीन नहीं। अकबर से मिल जाने पर हाँ राजपूती की शान कहाँ। जन्मभूमि पर रह जाएगा हाँ अब नाम निशान कहाँ। यह भी मान में सोच रहा था इसका बदला लूंगा मैं। क्रोध हुतासन में आहुति मेवाड़ देश की दूंगा मैं। सिसोदिया में जन्म लिया यद्यपि यह है कर्तव्य नहीं, पर प्रताप अपराध कभी क्षंतव्य नहीं। सख्त सिंह पहुंचा अकबर भी आकर मिला कलेजे से। लगा छेदने राणा का और कूटनीति के तेजे से। जुगल बंधु रण तेज देख क्रोध से लाल हो गया सूरज। मानो उसे मनाने को अंबर चढ़ती थी भूरज। किया सुनहला काम प्रकृति ने, मकड़ी के मृद तारों पर छलक रही थी अंतिम किरणें राजपूत तलवारों पर। धीरे धीरे रंग जमा तक का सूरज की लाली पर। कौवों की बैठी पंचायत तरु की डाली डाली पर। चूम लिया शशि ने झुककर कोई के कोमल गालों को। देने लगा रजत हंस हंसकर सागर सरिता नालों को। हिंस्त्र जंतु निकले गहवर से, घेर लिया गिर झीलों को। इधर मलिन महलों में आया लाश सौंप कर भीलों को। वंश पुरोहित का प्रताप ने दाह कर्म करवा डाला। देकर धन ब्राह्मण कुल के खाली घर को भरवा डाला। जहां लाश थे ब्राह्मण की, जिस जगह त्याग दिखलाया था। चबूतरा बन गया जहां प्राणों का पुष्प चढ़ाया था। गया बंधु पर गया न गौरव अपनी कुल पर पाटी का। पर विरोध भी कारण है भीषण रण हल्दी घाटी का। मेवाड़ तुम्हारी आगे अब हाँ कैसी गति होगी। हाँ अब तेरी उन्नति में क्या पग पग
पर यति होगी, क्या पग पग पर यति होगी।